लॉन्ग लिव पाकिस्तान चाइना फ्रेंडशिप। बोटिंग का जो सीन ऑन है और उसमें बोटिंग करने वाले हैं। दोस्तों इस वक्त हम लोग मौजूद हैं अत्ताबाद लेक पे और ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ पे बोटिंग का सीन है। यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, यहाँ पे बोटिंग वगैरह करते हैं और इस वक्त हम भी बोटिंग करेंगे। मेरा तो प्लान है कि अपना जेट स्कीइंग करने का। सो लेट्स सी। यहाँ माउंटेन्स और ये व्यू पानी का अत्ताबाद लेक। इट्स ब्यूटीफुल प्लेस, ब्यूटीफुल प्लेस। हाँ जवाब है। Friends, I was not really happy with the ride because it was a bit slow और मुझे इतना आइडिया नहीं था when I was riding, so it was quite slow. So अगर आप लोग जब भी यहाँ पर आएँ so इसकी जगह एक दूसरी होती है जो इससे फास्ट होती है, so उसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सो दोस्तों यहाँ का एक्सपीरियंस बहुत ज़बरदस्त रहा मेरा। अत्ताबाद लेक को फर्स्ट टाइम विज़िट किया, यहाँ पे बोटिंग को एक्सपीरियंस किया, जेट्स की एक्सपीरियंस। ऑल एंड ऑल यहाँ का एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा। आप लोग भी जब भी यहाँ पर आएँ गिलगित बल्तिस्तान तो अत्ताबाद लेक को ज़रूर विज़िट करें। आई एम श्योर आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा और आप लोग ज़रूर इंजॉय करेंगे ये ब्यूटीफुल मनाजिर। यहाँ के व्यू को आप बहुत इंजॉय करेंगे और ख़ास तौर पे जेट स्की ज़रूर एक्सपीरियंस कीजिएगा। यहाँ पे जेट स्की को, यहाँ की ब्यूटी को एक्सप्लोर करें। आई एम श्योर यू विल लव द ब्यूटी ऑफ पाकिस्तान। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई व्लॉग।